बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स, आई एम मिस सादिया इकबाल ऑन बिहाफ ऑफ कैरिजन अकेडमी सीनियर कैंपस। वेलकम यू ऑल टू एबसेक्स ऑनलाइन सपोर्ट प्रोग्राम। दिस इज़ आर फिफ्थ वीक एंड फर्स्ट डे ऑफ फिफ्थ वीक मंडे एंड द टॉपिक विच वी आर डीलिंग विद इज स्टिल लिमिट्स एक्सरसाइज 1.4। सो वी विल बी इंशाल्लाह कंप्लीटिंग द एक्सरसाइज टुडे। लेट अस गेट स्टार्टेड। टुडेज ऑब्जेक्टिव्स अगेन at the end of this lecture inshallah you will be able to understand the concept of continuity, discontinuity of a function at a given value, reinforcement actually of the previous lecture, right? Then we will be doing question number 4 to 6 by using the above mentioned concepts. So this is very important and I'll be giving the same inshallah concepts today as well, just for the sake of reinforcement, right? So basically limit of a function. Again, why am I explaining this to you people? Let me tell you, because after seeing your previous the assignments which I got on Monday up till Sunday, most of them had mistakes, severe kind of mistakes, you know. So there I felt as if there are some confusion still going on regarding limit of a function, regarding continuity, discontinuity. So I thought I should be explaining it again. First of all, limit of a function, very important topic. Limit of a function at any point, let us see, x approaches to c, f of x, it would exist. ये तब exist करेगी जब left hand limit और right hand limit equal हों. Okay, this is understood. But there might be some cases in which you will not be asked to take left hand limit and right hand limit. उस cases में you will just be finding your limit as if it exists or not. So those would be some different scenarios. But right now, I have taken two examples in which one of the example would be there in which left hand limit and right hand limit would be involved. And one of the example would be there in which both the cases, like, you know, you will just be finding limit at a point C without taking left hand limit and right hand limit. Which are the cases in which you'll be needing left hand limit and right hand limit? Those are the cases in which, let us say, if 3 is the point, then x is less than 3 and x is greater than or equal to 3 maybe. If this is the case, then this would be your left-hand limit, this would be your right-hand limit. But there might be some scenarios, let me change the color. There might be some scenarios in which, let us say, if you are given something like, you know, this, x is not equal to 3 and x is equal to 3. Now, x is equal to 3 would not be for your limit, right? So you will be taking x is equal to 3, iski seedh mein jo bhi function hoga, that would be your function to be used for this domain, or is pe aap limit find karoge. I'll be explaining it to you again. Let me recall it to you that what is limit of a function. Kisi bhi point c pe tabhi exist karti hai when your left hand limit and right hand limit are equal. Aur jab kuch cases aise honge jisme left hand limit or right hand limit involved nahi hongi, then you will be directly taking your limit. So we'll be discussing how through examples later on. Before that, let me recall to you the topic of continuity of a function at point C. Function f of x would be continuous only if at any point C, जब ये तीनों conditions लाजमी तौर पर satisfied हों. और वो conditions क्या हैं? Value of the function should be defined, यानी value of the function का answer 0/0 किसी तौर नहीं होना चाहिए या infinity किसी तौर नहीं होना चाहिए. अब वैल्यू ऑफ़ द फंक्शन, इसमें भी कन्फ्यूज़ हो गए कुछ बच्चे ड्यूरिंग द यू नो व्हेन आई सॉ देयर असाइनमेंट्स. वैल्यू ऑफ़ द फंक्शन का मतलब ये है, इफ़ आई हैव एफ ऑफ एक्स इक्वल्स टू सपोज एक्स स्क्वायर वेयर एक्स इज़ ग्रेटर देन और इक्वल टू 3 एंड ये चलो दिस इज़ लेस देन और इक्वल टू 3 एंड एक्स प्लस 1 लेट अस से व्हेन एक्स इज ग्रेटर देन 3 एग्जाम्पल, राइट? अब इसमें से आप वैल्यू ऑफ़ द फंक्शन के लिए वो फंक्शन लोगे, ये भी फंक्शन है, ये भी फंक्शन है और ये दोनों डोमेन है. इसमें इक्वालिटी साइन किधर है? इस पे इक्वालिटी साइन ये वाला यूज़ हुआ है. लेट मी चेंज द कलर. ये यूज़ हुआ है. सो इफ़ दिस इज़ इक्वालिटी, आप ये वाला फंक्शन लेंगे फॉर वैल्यू ऑफ़ द फंक्शन एंड यू विल से ओके एफ ऑफ वैल्यू 3 यूज़ हुई है तो यू वुड से एफ ऑफ 3 वुड बी इस एक्स स्क्वायर में जो भी फंक्शन है उसमें आप 3 पुट करके जो वैल्यू है वो पुट करके आपका आंसर आ गया. दिस इज़ वैल्यू ऑफ़ द फंक्शन. ये आपका फर्स्ट C1 हो गया, राइट? अब बात करते हैं C2 कंडीशन. व्हाट इज़ C2? यू विल बी फाइंडिंग योर लिमिट.
इफ़ इट एग्जिस्ट्स और नॉट. आपको पता है लिमिट उसी सूरत में एग्जिस्ट करती है जब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट इक्वल आ जाएं. और अगर कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे जिनमें ये चीज़ नहीं दी होगी, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट वाला सीन नहीं होगा, सिर्फ एक्स इज़ नॉट इक्वल टू कोई भी वैल्यू, सपोज़ टू या थ्री कुछ भी, एंड एक्स इज़ इक्वल टू टू, तो ये वाली वैल्यू यूज़ हुआ करेगी वैल्यू ऑफ़ द फंक्शन के लिए, और ये वाली वैल्यू यूज़ होगी लिमिट ऑफ़ द फंक्शन के लिए. ठीक हो गया. आफ्टर फाइंडिंग लिमिट ऑफ़ द फंक्शन एंड वैल्यू ऑफ़ द फंक्शन, थर्ड सिचुएशन है कि इन दोनों के आंसर्स इक्वल होने चाहिए. अगर दोनों के आंसर्स इक्वल होंगे यू विल से योर फंक्शन इज़ कंटिन्यूस, अगर इक्वल नहीं होंगे यू विल से योर फंक्शन इज़ डिसकंटिन्यूस. ठीक है जी, लेट अस डिस्कस दिस होल थिंग अगेन विद द हेल्प ऑफ फ्यू एग्जाम्पल्स. I took this example because here you can see you have either x is equal to 3 or x is not equal to 3. दो बातें हैं इसमें, कोई लेस देन इक्वल टू वाला सीन नहीं है, सो वी विल नॉट गो फॉर लेफ्ट हैंड लिमिट एंड राइट हैंड लिमिट, वी विल बी डायरेक्टली डूइंग इट दिस वे. सो नाउ बेसिकली आई हैव टेकन आइदर एक्स इज़ नॉट इक्वल टू 3 और एक्स इज़ इक्वल टू 3. ये अब वो सिनेरियो होगा जिसमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट का कोई काम नहीं है, डायरेक्ट लिमिट ऑफ द फंक्शन और वैल्यू ऑफ द फंक्शन, क्योंकि वी हैव टू डिस्कस कॉन्टीन्यूटी ऑफ दिस फंक्शन, राइट. नंबर वन, एज आई टोल्ड यू, यू विल बी चेकिंग, अब हमने कॉन्टीन्यूटी चेक करनी है इस फंक्शन की एट पॉइंट सी, सॉरी थ्री सी, इसमें थ्री है, सो वी विल बी चेकिंग इट्स कॉन्टीन्यूटी एट दिस पॉइंट. सबसे पहला स्टेप वैल्यू ऑफ द फंक्शन, वैल्यू ऑफ द फंक्शन के लिए योर वैल्यू इज़ थ्री और आप लोगे एफ ऑफ थ्री. अब एफ ऑफ थ्री के लिए आपको वो फंक्शन इसमें और इसमें चूज़ करना है जिसमें एक्स इज इक्वल टू थ्री कहाँ दिया हुआ है, कहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे. तो इसके सीधे फंक्शन क्या है आपके पास, सिक्स, विच इज़ अ कॉन्स्टेंट फंक्शन. ये आपकी वैल्यू ऑफ द फंक्शन आ गई, कंडीशन वन. कंडीशन टू, लिमिट ऑफ द फंक्शन, तो लिमिट किस पॉइंट पे लेंगे, एक्स अप्रोचेस टू थ्री एफ ऑफ एक्स. लेट अस सी एक्स अप्रोचेस टू थ्री वाला फंक्शन कौन सा लेंगे, क्या हम ये वाला लेंगे, लेट मी चेंज इट, क्या हम ये लेंगे, नो वी विल बी टेकिंग दिस वन. अब आप सोच रहे होंगे यहाँ दिया हुआ एक्स इज़ नॉट इक्वल टू थ्री, इसका मतलब ये कि एक्स थ्री नहीं है लेकिन थ्री को अप्रोच कर रहा है, शायद लेफ्ट हैंड साइड से, शायद राइट हैंड साइड से. तो ये सपोज थ्री है, या इधर से थ्री की तरफ आ रहा है या इस साइड से थ्री की तरफ आ रहा है, बट इट इज़ नॉट इक्वल टू थ्री. इसलिए एक्स इज इक्वल टू एक्स अप्रोचेज टू थ्री वी विल बी टेकिंग दिस फंक्शन विच इज़ एक्स स्क्वेयर माइनस नाइन, सॉरी लिमिट एक्स अप्रोचेज टू थ्री, एक्स स्क्वायर माइनस नाइन डिवाइडेड बाई एक्स माइनस थ्री. अब यू ऑल कैन सी कि अगर हम डायरेक्ट लिमिट पुट करते हैं तो नाइन माइनस नाइन डिवाइडेड बाई थ्री माइनस थ्री, इट वुड बी जीरो ओवर जीरो फॉर्म. सो हम डायरेक्ट लिमिट नहीं पुट करेंगे, वी विल बी सिंप्लीफाइंग इट. सो इट वुड बी लाइक दिस, एक्स प्लस थ्री इंटू एक्स माइनस थ्री, लेट मी डू इट अगेन. वैल्यू ऑफ द फंक्शन वॉज दिस, नंबर टू लिमिट एक्स अप्रोचेज टू थ्री f of x, which is limit x approaches to 3, or f of x is this, limit x approaches to 3, x plus 3 into x minus 3 divided by x minus 3, right? x minus 3 and 3 cancelled out, approaches to 3 hai, 3 ko put kar denge, 3 plus 3 which is 6, this is condition 2. Now you can see this was value of the function and this is here limit of the function. From 1 and 2 you can see, from 1 and 2, humne nazar aa raha hai ke f of 3 equal hai limit x approaches to 3 f of x ke, yani limit of the function is equal to value of the function. Dono ka answer 6 hai. It means this given function is continuous एट x इज इक्वल टू थ्री. तो इसमें आपने देखा वी डिन यूज़ एनी लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट. वाई डिन वी यूज़, बिकॉज यू नो यहाँ पे कोई ऐसा सीन ही नहीं था, या तो इक्वल था या इक्वल नहीं था, दैट्स हाउ. बट लेट अस टेक अनदर एग्जाम्पल. ओके नाउ, सो बेसिकली दिस वुड बी रिलेटेड टू योर क्वेश्चन विच वी आर गोइंग टू डू टूडे. लेट अस स्टार्ट विद आर क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर वन, सो आई होप नाउ यू पीपल आर क्लियर, वेरी मच क्लियर, कि जब लिमिट एग्जिस्ट करती है, अब यहाँ पे गिवन है, दिस इज़ द क्वेश्चन एंड दे आर आस्किंग यू टू फाइंड सी सो दैट दिस लिमिट एग्जिस्ट्स. अब गिवन है कि ये लिमिट एग्जिस्ट तो कर रही है, बट वी हैव टू फाइंड वैल्यू ऑफ सी. ठीक है, लिमिट एग्जिस्ट कर रही है इसका मतलब है, फिर तो दो बातें हो गई, बल्कि एक ही बात है. लिमिट तभी एग्जिस्ट करती है जब आपकी लेफ्ट हैंड लिमिट इक्वल हो राइट हैंड लिमिट के,
है ना, तभी लिमिट एग्जिस्ट करती है. अब इस केस में इफ़ द लिमिट इज़ ऑलरेडी एग्जिस्टिंग वी हैव टू फाइंड सी, इट मीन्स लेफ्ट हैंड लिमिट शुड बी इक्वल टू राइट हैंड लिमिट. सो लेट अस डिस्कस इट दैट वे. वी विल बी सेइंग एज लिमिट एक्स अप्रोचेस टू माइनस वन एफ ऑफ एक्स एग्जिस्ट्स, सो क्या होगा, लेफ्ट हैंड लिमिट वुड बी इक्वल टू राइट हैंड लिमिट. नाउ लेट अस चेक व्हाट वुड बी आर लेफ्ट हैंड लिमिट एंड व्हाट वुड बी आर राइट हैंड लिमिट. पॉइंट इज माइनस वन और ये वाली, ये जो वैल्यू है, दिस इज एक्स इज लेस देन और इक्वल टू माइनस वन. तो जो लेस देन है दिस वुड बी शोइंग योर लेफ्ट हैंड लिमिट, और जो ग्रेटर देन है दिस वुड बी शोइंग योर राइट हैंड लिमिट. सो आई विल बी सेइंग ओके लिमिट एक्स अप्रोचेस टू माइनस वन माइनस यहाँ पे छोटा सा एफ ऑफ एक्स विच विल बी इक्वल टू लिमिट एक्स अप्रोचेस टू माइनस वन यहाँ पे प्लस छोटा सा फॉर राइट हैंड लिमिट एफ ऑफ एक्स. ओके नाउ लेट मी डू इट हियर. ये बताएं जी लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए हम ये वाला फंक्शन लेंगे. सो इट वुड बी लिमिट एक्स अप्रोचेस टू माइनस वन एक्स प्लस टू वुड बी इक्वल टू दिस फंक्शन विच इज़ लिमिट एक्स अप्रोचेस टू माइनस वन सी प्लस टू. नाउ यू विल बी थिंकिंग सी प्लस टू क्या है, बट दिस इज़ अ वैल्यू सिंपली, एक्स नहीं है इसमें, यहाँ पे एक्स है. सो पुट द वैल्यू ऑफ एक्स इन दिस फंक्शन. सो इट वुड बी माइनस वन प्लस टू इक्वल्स टू, यहाँ पे तो एक्स है ही नहीं इसमें, सो वी विल टेक इट एज सी प्लस टू. व्हाट इज़ द आंसर, टू माइनस वन इज वन इक्वल्स टू सी प्लस टू द सेम. लेट मी डू इट हियर. माइनस वन इज इक्वल टू सी प्लस टू, ये बना था, वी नीडेड वैल्यू ऑफ सी, सी इधर ही रहा, और माइनस वन माइनस, सॉरी दिस वॉज माइनस वन प्लस टू इक्वल्स टू माइनस वन प्लस टू इज इक्वल टू सी प्लस टू. सो इट वुड बी वन माइनस टू इज इक्वल टू सी एंड सी वुड बी इक्वल टू माइनस वन. सो दिस इज़ योर आंसर, राइट. आई होप यू आर क्लियर. सो बेसिकली क्या है, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है. क्या है बेसिकली, लिमिट एग्जिस्ट करती है ऑलरेडी. हम ऐसे क्वेश्चन वैसे पहले भी कर चुके हैं, मतलब लेकिन जाहिर है टॉपिक ये नहीं था, टॉपिक डिस्क्रिमिनेंट और इस तरह से था जिसमें रूट्स आर इक्वल और इस तरह से कंडीशन दे दी जाती थी. बिल्कुल उसी तरह फंक्शन की लिमिट कह रहे हैं एग्जिस्ट करती है. यू हैव टू फाइंड वैल्यू ऑफ सी. लिमिट एग्जिस्ट करती है सिंपली, लेफ्ट हैंड लिमिट शुड बी इक्वल टू राइट हैंड लिमिट. अब लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए इसमें से कौन सा वाला फंक्शन है, ऊपर वाला. राइट हैंड के लिए कौन सा है, नीचे वाला. तो सिंपली आप ये फंक्शंस अलग अलग लेके इक्वेट कर देंगे. दैट्स इट, दैट्स ऑल यू हैव टू डू. आई हैव डन द सॉल्यूशन दिस वे टू, ताकि आपके नोट्स भी साथ साथ बनते जाएं. डू इट ऑन योर नोट्स. लेफ्ट हैंड लिमिट इक्वल्स टू राइट हैंड लिमिट. अच्छा लुक एट दिस, यहाँ पे ये छोटा सा माइनस, डू नॉट फॉरगेट टू राइट दिस. लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए यहाँ पे छोटा सा माइनस, राइट हैंड के लिए यहाँ पे छोटा सा प्लस. दिस वुड नॉट बी यूजिंग नेक्स्ट ऑन ऑफ कोर्स, यू हैव टू राइट इट डाउन फॉर योर लेफ्ट हैंड लिमिट. उसके बाद द सेम ये मैंने क्वेश्चन अभी पीछे भी किया है, तो बिल्कुल वैसा ही. ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑल ऑफ दिस. क्वेश्चन नंबर फाइव, ये वो जो मैंने एग्जाम्पल में दिया हुआ था, फाइंड द वैल्यूज ऑफ एम एंड एन. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. इफ द फंक्शन इज कंटिन्यूस एट एक्स इज इक्वल टू थ्री. अब अगर फंक्शन कंटिन्यूस है एट एक्स इज इक्वल टू थ्री, तो उसी तरह से तीन बातें होंगी. नंबर वन, वैल्यू ऑफ द फंक्शन किस पे, एफ ऑफ मतलब थ्री पे, तो इट वुड बी एफ ऑफ थ्री, ये फाइंड करनी है. नंबर टू, हमने क्या फाइंड करना है, लिमिट एक्स अप्रोचेस टू थ्री एफ ऑफ एक्स, लिमिट फाइंड करनी है. और थर्ड कंडीशन क्या है, हमें प्रूव करना है, नॉट प्रूव करना है, इसमें उन्होंने कहा हुआ है कि आपका फंक्शन कंटिन्यूस है. आपका फंक्शन इज़ कंटिन्यूस, इट इसका मतलब है कि एफ ऑफ थ्री इज़ ऑलरेडी इक्वल टू लिमिट एक्स अप्रोचेस टू थ्री एफ ऑफ एक्स. ये कंडीशन हमें गिवन है एक तरह से. ठीक है, लेट मी एक्सप्लेन इट अगेन. आपको गिवन है कि फंक्शन जो है वो कंटिन्यूस है एट थ्री, बट हमने ये m और n की वैल्यू फाइंड करनी है. अगर फंक्शन कंटिन्यूस है इसका मतलब है वैल्यू ऑफ द फंक्शन एट थ्री शुड बी इक्वल टू लिमिट x अप्रोचेस टू थ्री एफ ऑफ एक्स, डेफिनेटली, क्योंकि फंक्शन तो कंटिन्यूस है. ठीक है, इसी में से एफ ऑफ थ्री देखें क्या होगा. माई एफ ऑफ थ्री वुड बी फंक्शन एट थ्री, ये वाली वैल्यू है, और फंक्शन एट थ्री क्या दिया हुआ है, एन. ओके, अब लिमिट की बात करते हैं. लिमिट तो हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट देखकर पता चलेगा. ठीक है, या चूंकि फंक्शन कंटिन्यूस है तो आपकी मर्जी है
आप राइट हैंड वन वाला लें या लेफ्ट हैंड वाला, सॉरी लेफ्ट हैंड वाला लें या राइट वाला लें, यू कैन यूज़ इट. तो मैं यहाँ पे राइट वाला लेन ले गई हूँ, मतलब दिस वन. राइट हैंड लिमिट का मतलब है एक्स इज़ ग्रेटर देन थ्री. जैसे मैंने आपको बताया था, इफ़ यू रिमेंबर दैट डे, ये सपोज आपका थ्री है. अब इसके थ्री से यहाँ पे सारे एलिमेंट्स कौन से होंगे, फोर फाइव सिक्स बढ़ते जा रहे हैं पॉजिटिव इन्फिनिटी, और यहाँ पे कौन से होंगे, टू वन फिर ज़ीरो फिर माइनस सारे, ठीक है. ये भी इसकी तरफ थ्री की तरफ आ रहे हैं यहाँ से, ये इसकी तरफ आ रहे हैं यहाँ से. तो दिस इज़ राइट हैंड लिमिट, दिस इज़ लेफ्ट हैंड लिमिट. राइट के लिए यू नो दैट इट शुड बी ग्रेटर देन थ्री सारी टर्म्स, राइट. और इस तरफ इससे लेस है, तो ग्रेटर देन थ्री हमारे पास ये वाला है, एक्स इज़ ग्रेटर देन थ्री. सो वी विल बी टेकिंग दिस टर्म, क्योंकि मैं ले रही हूँ राइट हैंड, आप लेफ्ट भी ले सकते हैं. इट वुड बी माइनस टू एक्स प्लस नाइन. ओके, नाउ एन वुड बी इक्वल टू, पुट वैल्यू ऑफ एक्स, सो इट वुड बी एन इज इक्वल टू माइनस सिक्स प्लस नाइन. एन इज इक्वल टू नाइन माइनस सिक्स विच इज थ्री. वी गॉट आवर वन वैल्यू. नाउ लेट अस टॉक अबाउट द सेकेंड वैल्यू. एम की वैल्यू रहती है. अब एज द फंक्शन इज कंटिन्यूस, सो लिमिट एक्स अप्रोचेस टू थ्री, एफ ऑफ एक्स एग्जिस्ट. जाहिर है अगर कंटिन्यूस है तो लिमिट एग्जिस्ट करेगी, वैल्यू ऑफ द फंक्शन और लिमिट दोनों चीज़ें एग्जिस्ट करेंगी और दोनों एक दूसरे के इक्वल होंगी. तो अगर लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, इट मीन्स कि लेफ्ट हैंड लिमिट शुड बी इक्वल टू राइट हैंड लिमिट. बेसिकली हमने वैल्यूज फाइंड करनी है. सो आई विल बी सीइंग यू की लिमिट फॉर लेफ्ट हैंड, मैं ये वाला फंक्शन लूँगी, लिमिट एक्स अप्रोचेस टू थ्री, यहाँ पे छोटा सा माइनस एफ ऑफ एक्स, एंड इट वुड बी इक्वल टू लिमिट एक्स अप्रोचेस टू थ्री, यहाँ पे छोटा सा प्लस एफ ऑफ एक्स. अब चेक दिस आउट, इट वुड बी लिमिट एक्स अप्रोचेस टू थ्री, कौन सा फंक्शन आएगा माइनस वाले में, ये. इट वुड बी एम इंटू एक्स इक्वल्स टू, इसमें कौन सा फंक्शन आएगा, ग्रेटर वाला. लिमिट एक्स अप्रोचेस टू थ्री माइनस टू एक्स प्लस नाइन. अब यहाँ पे पुट करें थ्री इंटू एम, एक्स की जगह पे आप वैल्यू पुट करते हो, सो इट वुड बिकम थ्री एम इक्वल्स टू, यहाँ पे भी एक्स की जगह वैल्यू पुट करें जल्दी से, सो इट वुड बी टू इंटू थ्री प्लस नाइन, राइट, माइनस टू, सॉरी माइनस टू इंटू थ्री प्लस नाइन. इधर एक्स की जगह हमने वैल्यू रिप्लेस कर दी, सिंपल. सो थ्री एम इज़ इक्वल टू माइनस सिक्स प्लस नाइन, नाइन माइनस सिक्स इज़ थ्री, थ्री एम इज़ इक्वल टू थ्री, थ्री एंड थ्री कैंसल्ड आउट, सो एम इज़ इक्वल टू वन. आई गॉट एम इक्वल्स टू वन एंड एन इक्वल्स टू थ्री. लेट मी एक्सप्लेन द होल क्वेश्चन वंस अगेन टू यू ऑल. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू फाइंड वैल्यू ऑफ एम एंड एन, और कंडीशन क्या है, फंक्शन इज़ कंटिन्यूस. अगर फंक्शन कंटिन्यूस है, इसका मतलब है उसकी वैल्यू भी एग्जिस्ट करती है, ये फंक्शन जो है वैल्यू ऑफ द फंक्शन डिफाइंड है, और लिमिट एक्स अप्रोचेस टू थ्री एफ ऑफ एक्स एग्जिस्ट करती है. और मज़े की बात है कि दोनों के आंसर्स भी इक्वल होने चाहिए, मतलब क्योंकि वो कंटिन्यूस है. नाउ फाइंड हमने एम और एन की वैल्यू करनी है, तो हम क्या करेंगे, हम दोनों कंडीशंस में से किसी भी एक को ले सकते हैं. वी कैन से ओके वैल्यू ऑफ द फंक्शन विच इज़ एफ ऑफ थ्री शुड बी इक्वल टू लिमिट एक्स अप्रोचेस टू थ्री एफ ऑफ एक्स. अब हमें पता है कि ये तो लिमिट है, लेकिन यहाँ पे राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट की बात हुई है, तो हम डायरेक्ट लिमिट कैसे ले सकते हैं. भाई वी नो दैट द फंक्शन इज़ कंटिन्यूस, इसका मतलब है कि लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट ऑलरेडी इक्वल हैं. अगर इक्वल हैं तो इन दोनों का आंसर ज़ाहिर है इक्वल होना चाहिए आपकी वैल्यू ऑफ द फंक्शन से. So that's why we will be taking f of 3 is equal to limit x approaches to 3 f of 3. अब चाहे ये हो greater वाला हो या less वाला हो, चाहे left हो या right हो, आप किसी भी एक limit को लेके इसके साथ equate कर सकते हैं. f of 3 के लिए हम definitely center वाला ही लेंगे, क्योंकि x is equal to 3 की बात हो रही है. So it would be n is equal to this thing. अब इसमें आप ये वाला लें या ये वाला लें, choice is yours. So I'm gonna take this the last one. x approaches to 3 minus 2x plus 9, right? N equals to minus 2 into 3 plus 9. N is equal to minus 6 plus 9. And now it would be N is equal to 3. So I got value of N. Now M is left, right? M ke liye hum kya karenge? M ke liye हम, मैं अगेन इसीलिए एक्सप्लेन करेंगे ताकि क्लियर हो जाए. एम के लिए अब आप दूसरी वाली कंडीशन लगाएंगे, मतलब लिमिट
x अप्रोचेस टू 3, f ऑफ x एग्जिस्ट करती है, क्योंकि ये लेस देन वाले में इसलिए हम ये लेंगे। तो अगर एग्जिस्ट करती है तो इट मीन्स आपकी लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट इक्वल हैं। तो लेफ्ट हैंड आपकी किसकी इक्वल है, लिमिट x अप्रोचेस टू 3 एम एक्स, ये फंक्शन है आपका, और राइट हैंड किसकी इक्वल है, ग्रेटर वाली लिमिट x अप्रोचेस टू 3 माइनस 2x प्लस 9, राइट। वैल्यू पुट करें एम एक्स में भी और दूसरे में भी, इसमें भी वैल्यू पुट करेंगे x की जगह पे 3 और इसमें भी वैल्यू पुट करेंगे x की जगह पे 3, सो वी विल गेट m इंटू 3 इज इक्वल टू माइनस 2 इंटू 3 प्लस 9, 3m इज इक्वल टू, दिस इज m, माइनस 6 प्लस 9, सो इट वुड बी 3m इज इक्वल टू 3, सो m इज इक्वल टू 1, 3 डिवाइडेड बाई 3, राइट। आई एम गोना शो यू द सेम सोल्यूशन ओवर हियर। फर्स्ट ऑफ ऑल यू सेड ओके x इज इक्वल टू 3, तो फंक्शन जो लिमिट है वो एग्जिस्ट करती है, इट मीन्स लेफ्ट हैंड लिमिट इज इक्वल टू राइट हैंड लिमिट, पहली बात। यहाँ से यू गॉट वैल्यू ऑफ द फंक्शन,